आओ आओ देवी अम्बा, महादेव से तुम्हें मिले हुए वर को पूर्ण करने का समय आ चुका है। महादेव तुम्हारे सारे कष्ट और दुख हरण करेंगे। आओ प्राशन करो, आओ। अविश्वसनीय, जो ना पहले देखा ना सुना, जो बड़ी से बड़ी माया को भी अपने आगे छूटा कर दे। महादेव के आशीर्वाद से स्थूलकर्ण ने अम्बा एक स्त्री को पुरुष में बदल दिया।